दोस्तों आप सब देख रहे हो ये चौबा का जो कंपनी है चाइनीज़, उसका क्या है, ये हेयर ड्रायर है। तो ये एक्चुअली ज़रा मेरा किसी तरह से ख़राब हो गया, तो एक्चुअली मैंने ऐसे सोचा कि क्यों ना इसे खोल के देखूँ इसके अंदर है क्या। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक बड़ी सी मोटर है और ये इसका फ़ैन है, और ये वो चीज़ है जो हमारे इस हेयर ड्रायर के इस पार्ट में होती है, इस पार्ट में। तो ये चलता कैसे है, ये ये गिर गया, क्या गिर गया, ये देखो, ये इसका थोड़ा सा वो है, ये चलता ऐसे है। ये इसका फ़ैन है, ये फ़ैन ये हवा मारता है, और ये इस फ़ैन से ये बटन है, ये बटन इस पर स्पीड देते हैं। ये फ़ैन से जाके ये सारा इस प्लेट जो लगी बड़ी, इस प्लेट पे जो स्प्रिंग्स है, ये आपने देखा होगा, ये नॉर्मल लोगों के घरों में वो होते हैं, क्या कहते हैं, मतलब हाथ सेकने वाले। पुराने टाइम में होते थे लोगों के घर में, छोटे छोटे से होते रहे, हाथ सेकते रहे उसके ऊपर, ये स्प्रिंग्स उस पर होती रही। ये स्प्रिंग्स होती है गर्म करने के लिए। तो ये वो स्प्रिंग्स है जिससे जो गर्म होती है, और ये वो फ़ैन है जिससे हवा आती है। तो मतलब ये हेयर ड्रायर चलता कैसे है, नॉर्मल मतलब ये फ़ैन चलता है और ये स्प्रिंग गर्म हो जाती है, और ये लाइक ये आग की तरह गर्म हो जाती होगी, तभी ये जाके इतनी गर्म हवा दे पाता है। बाकी नॉर्मल सा है, ये आप देख सकते हैं। ये इसकी केबल है, ये मेरा टूट गया है एक्चुअली, मेरी गलती से। सो ये देखिए, ये है कौन सा है, ये चौबा 780 280 पता नहीं कौन सा, जो भी है। आप देख सकते हैं इसके दूसरे पार्ट ये पड़े, इसके वो ये पड़े, ये देखिए। और बस ये इसके अंदर से स्प्रिंग निकला है, ये मुझे समझ नहीं है एक्चुअली क्या करना है स्प्रिंग का, बट मैं निकल गया बस ये। बाकी आपको इसमें और तरीके से दिखाऊं, जैसे आप देख पा रहे होंगे, ये इसके अंदर ये देखिए, ये इसके अंदर भी एक्चुअली ये मोटर है एक्चुअली, ये मोटर है, ये पूरी कॉपर की इसमें वाइंडिंग हो रखी है। मतलब ये देखिए आपको सब क्लियर दिख रहा होगा इसका। ये देखिए कॉपर की किस तरीके से पूरी कॉपर की उसको इतना हार्डली इसमें क्रश कर रखा है, और क्रश आई मीन लपेट रखा है, सॉरी गलत लैंग्वेज यूज़ कर रहा हूँ। और जैसा कि आप देख सकते हैं, एक्चुअली मेरा ये ख़राब हो गया था। मैं कोई अनबॉक्सिंग थेरेपी जैसा वाला कोई वैसा नहीं हूँ, ना कोई टेक्निकल गुरुजी वाला हूँ। सोचा ऐसे ही बना के भेजूँ, तो आप सबको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, वाह, मेरे फ़ोन का कैमरा इतना अच्छा मुझे यार पता लगा है। बस दैट्स इट, हो गया ये। चलिए दोस्तों, बाय बाय।